So the next part of the chapter deals with this solubility and solubility product. So you can start writing. The concept of solubility is used for sparingly soluble salts. It is usually used for such salts which are partially soluble in water. So the salt is not fully soluble in water, it is partially soluble in water. Some examples of sparingly soluble salts are AgCl, AgSCl, Ag2CrO4, BaCrO4, AgBr. These all are sparingly soluble salts. Now this portion, that is solubility and solubility product, is important for JE main also and JE advanced also. Many questions can be based on these. That means different varieties of questions can be asked based on solubility and solubility product. So it is equally important for both main as well as advanced. So we cannot ignore solubility at all. So examples of some sparingly soluble salts are these. Now tell me the names. What is the name of AgCl? What is the name of AgCl? So AgCl is silver chloride. What is AgSCl? What is AgSCl? Silver thiocyanate. AgSCl. What is Ag2CrO4? Silver chromate. Yes. Silver chromate. So CrO4 2 minus is chromate. CrO4 2 minus. This is called chromate. What is BaSO4? Barium sulfur. Yeah, this is known to everybody. Very common example. What is BaCrO4?
Barium chromate. So Cr4 2 minus chromate. Remember the name of the anion, because in future we will need Cr4 2 minus. So you can learn it right away. But what is Cr4 2 minus called? It is called chromate. Okay. And what is Cr2O7 2 minus called? Dichromate. Okay, so you have to learn all these things. जितनी जल्दी चालू करोगे उतना आसान होगा, नहीं तो बाद में एक साथ सब आ जाएगा तो प्रॉब्लम हो जाएगा. तो अभी से थोड़ा थोड़ा can learn the names. Okay. So usually the concept of solubility is used for sparingly soluble salts. Examples of some sparingly soluble salts are these. Sparingly soluble means what? It is partially soluble in water, more towards the insoluble side. Whenever in a question they are talking about such salts, that means you will understand that something to do with solubility will be involved. Silver salts ke examples sabse common hote hain exam mein, MCQs mein. Ionic equilibrium mein jaise solubility ke upar question pucha jata hai, most of the questions are based on silver salts. Okay, so now we come to the term. So the term is solubility. What is solubility? Uske pehle yahan tak likh lo sab. Write down from here. Finish writing. हो गया यहां तक लिख के. The solubility is denoted by small s sometimes, and I mean if nothing is mentioned it will be denoted by small s, and in some places they can denote it by small x. But if nothing is mentioned, it is a practice to denote solubility by small s, and that is why I have written small s within brackets. Small s.
more or less is what solubility. So it is in moles per liter. So I can also call it molar solubility. So basically, it tells us the maximum amount of substance that can be dissolved in water at a particular temperature. So if I have a compound which is denoted by A, B, and any ionic compound is a solid, I'm supposed to represent the process of ionization in this way. Considering that A is the cation, which is monovalent, and B to be the anion, which is again monovalent. If this kind of example is there, then I have to represent the solubility of AB in water in this manner, which means I'm showing an equilibrium, and A plus and B minus are the ions present. So maximum kitna A plus present ho sakta hai, maximum kitna B minus present ho sakta hai, that is what we are getting an idea about from the solubility data. But temperature is definitely one important parameter. So at a particular temperature you define this, because if you change the temperature, the value of solubility will change. तो कोई भी जो चीज है आयनिक कंपाउंड उसकी सॉल्युबिलिटी को दिखाने के लिए पहले उसका आयनाइजेशन इस तरीके से करना होता है. रिप्रेजेंट द कैटायन एंड द एनायन, राइट एक्वस विद इन ब्रैकेट्स, एंड देन यू कैन टॉक अबाउट द सॉल्युबिलिटी. सो दिस इज द जनरल फॉर्म ऑफ द इक्वेशन यूज्ड टू रिप्रेजेंट द एसोसिएशन ऑफ अ sparingly soluble compound in water. ये arrow क्या signify करता है? ये arrow वही signify करता है कि ये equilibrium है, which means I can define an equilibrium constant for this particular equilibrium. और वो equilibrium ये signify करेगा कि solubility और solubility का data क्या है, कितना maximum amount soluble हो सकता है. क्योंकि अगर उससे ज्यादा आप करोगे, अगर उससे ज्यादा आप करोगे तो वो इनसॉल्युबल हो जाएगा. जितना ज्यादा पोर्शन डालोगे तो वो बैठ जाएगा नीचे आके सेडिमेंट की तरह. सो इट विल फॉर्म अ डिपॉजिट, द एक्सेस अमाउंट विल फॉर्म अ डिपॉजिट, द एक्सेस अमाउंट विल फॉर्म अ डिपॉजिट. मतलब कैपेसिटी उतनी है सॉल्युबिलिटी, उतना ही सॉल्युबल हो सकता है पानी में. Hence we represent in the form of a reversible equation. Small s is the notation, and the unit of small s is moles per liter. Right on. Now, if they ask you to express solubility in grams per liter, when you know the solubility in moles per liter, then what will you do? Sir, molar mass se karenge. Kya karoge usse? What will you do? सर उसको से मोलर मास से डिवाइड कर देंगे. डिवाइड करोगे कि मल्टीप्लाई करोगे?
मोल्स पर लीटर अगर है, मुझे अगर इसको ग्राम्स पर लीटर में कन्वर्ट करना है तो ग्राम्स पर मोल से मल्टीप्लाई करूंगा ना, तो ये मोल और ये मोल कट जाएगा, सो मोलर मास इज इन ग्राम्स पर मोल। तो मोलर मास से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, for converting moles per liter to grams per liter you multiply by the molar mass, to hi mol mol kate kate ga na, okay। Solubility depends on the following parameters: solubility will depend on temperature, it will depend on concentration of ions, then it will depend on common ion effect, odd ion effect, matlab kya hua, for example if I have let's say AgCl, Ag plus and Cl minus, अब ये पानी में है, ये पानी में है और पानी में ये भी है उसी सॉल्यूशन में, तो क्या होगा इससे AgCl की सॉल्युबिलिटी का? पानी में AgCl भी है KCl भी है, सर इंक्रीज होगा क्योंकि दोनों जगह से आ रहा है। What will happen to the equilibrium? पीछे शिफ्ट होगा। हाँ, तो मतलब the cause of this common ion, which is the common ion here? Cl minus. So because of this common ion, ये रिएक्शन पीछे की ओर शिफ्ट होगा एज पर ली शैटलर्स प्रिंसिपल। अगर ये पीछे की ओर शिफ्ट हुआ मतलब उसकी सोल्युबिलिटी AgCl की कम हुई कि ज्यादा हुई? पीछे की ओर शिफ्ट हो गया मतलब सोल्युबिलिटी ऑफ AgCl इज इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग? सर कम हो गया, कम हो जाएगा राइट, बिकॉज पीछे जा रहा है मतलब वो कम हो रहा है, इक्विलिब्रियम का जो डायरेक्शन है वो पीछे जा रहा है मतलब क्या, डिसोसिएशन कम हो रहा है मतलब सॉल्युबिलिटी इज
डिक्रीजिंग, क्योंकि सोल्युबिलिटी बढ़ने के लिए AgCl को आगे बढ़ना चाहिए, जितना डिसोसिएशन प्रोसेस आगे जाएगा उतना सोल्युबिलिटी बढ़ेगा मतलब. So due to common ion effect, the solubility will decrease. अब मानो ऐसा होता है, यहाँ पे you have AP, and यहाँ पे you have a reaction. Now what will happen to the solubility of AB? What will happen to the solubility of AB now? Sir, B ka concentration badh raha hai, but एक साइड वो रिएक्टेंट्स में, एक साइड ड्रग्स में. जितना B- बनेगा वो यूज हो जाएगा. हां से तो सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो रिएक्शन राइट साइड मूव करेगा. मतलब ये जो B- यहां पे है उसको कंज्यूम कर रहा है कोई C+ आके, व्हिच मींस कंसंट्रेशन ऑफ B- विल डिक्रीज इफ C+ इज रिएक्टिंग विद B-, राइट? तो ये B- और C प्लस के बीच में रिएक्शन होने की वजह से B माइनस जो पहले प्रेजेंट था वो कम हो गया ना. कम होने की वजह से इमीडिएटली व्हाट विल हैपन, दिस इक्विलिब्रियम विल मूव फॉरवर्ड. बिकॉज़ इक्विलिब्रियम है ना, तो लीश-शैटलर्स प्रिंसिपल फॉलो करना पड़ेगा. तो अगर ये कम हो गया तो इमीडिएटली इसको आगे जाना पड़ेगा, दैट मींस द सोल्युबिलिटी ऑफ AB विल इंक्रीज. That means the solubility of AB will increase. इसको बोलते हैं odd ion effect. This example. So what is odd ion effect? If one of the ions is getting consumed, then the equilibrium shifts in the forward direction. तो B- माइनस यहाँ पर कंज्यूम हो रहा है, इसके लिए AB का जो इक्विलिब्रियम है दैट विल शिफ्ट टुवर्ड्स राइट, उसको बोलते हैं ऑड आयन इफेक्ट. तो मतलब क्या हो रहा है, इन सब चीजों से सोल्युबिलिटी पे असर आ रहा है सर, लेकिन कैसे असर आ रहा है वो तो नहीं दिया हुआ है. टेम्परेचर के साथ नेचर ऑफ सॉल्ट पे डिपेंड करता है, बढ़ भी सकती है सोल्युबिलिटी टेम्परेचर बढ़ाने से, कम भी हो सकती है सोल्युबिलिटी टेम्परेचर बढ़ाने से, दैट विल डिपेंड ऑन द सॉल्ट. बट कॉमन आयन इफेक्ट से सोल्युबिलिटी विल डिक्रीज एंड ऑड आयन इफेक्ट से सोल्युबिलिटी विल इंक्रीज. और सिर्फ कॉन्सेंट्रेशन ऑफ आयन, वही वन ऑफ कॉन्सेंट्रेशन ऑफ आयन, मतलब ये जो कॉन्सेंट्रेशन ए प्लस और बी माइनस है वो अगर चेंज हो रहा है तो अकॉर्डिंगली सोल्युबिलिटी इज चेंजिंग. कॉन्सेंट्रेशन ऑफ आयंस के अंदर ही हम लोग कॉमन आयन इफेक्ट और ऑड आयन इफेक्ट को लिख सकते हैं. सो कॉमन आयन इफेक्ट एंड ऑड आयन इफेक्ट आर यू कैन से टू पार्ट्स ऑफ दिस कॉन्सेंट्रेशन ऑफ आयंस, इसके अंदर ही ये दो पार्ट्स है. कॉन्सेंट्रेशन से सॉल्युबिलिटी इंक्रीज होगी,
इंक्रीज भी हो सकता है डिक्रीज भी हो सकता है ना, जैसे दिखाया मैंने यहां पे, वो पता नहीं, डिपेंड करेगा कि कॉमन एन इफेक्ट हो रहा है कि ऑड एन इफेक्ट हो रहा है। तो इन जनरल आई एम राइटिंग इट इन दिस मैनर, दीज आर पर्टिकुलर केसेस ऑफ द सेकंड पार्ट। In general, you can write concentrations of ions in solution. And particularly, अगर बोलना है कि किसमें बढ़ रहा है, किसमें कम हो रहा है, then you can talk about common ion effect and odd ion effect. Now this is what we told you. Solubility can also be expressed in grams per liter. तो question में कैसे दिया है आपको देखना पड़ेगा। लेकिन when we use solubilities in the expression of solubility product, which we will discuss now, in that formula we need to use molar solubilities. Molar solubility ka matlab hota hai moles per liter. Very very important point. Jaldbazi mein aake question mein agar grams per liter mein diya hai to aap usko aage nahi use kar sakte, aapko pehle moles per liter mein convert karna padega. Why? Because when we use solubilities in the expression of solubility product, so when we are using the expression for solubility product, we must use the solubilities in moles per liter. So calculations are based on moles per liter. All solubilities have to be in moles per liter. Do not use grams per liter anywhere in calculations. So molar solubility means solubility in moles per liter. नेक्स्ट सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट, इसका नोटेशन होता है के एस पी, कैपिटल के एंड एस पी आर स्मॉल, एस पी आर यूज्ड एज सबस्क्रिप्ट्स, एंड सम बुक्स में यूज फाइंड इट एज कैपिटल एस ऑल्सो। या तो आप के एस पी लिखो या फिर आप कैपिटल एस लिखो। So solubility product is an equilibrium constant. तो अगर equilibrium constant है तो वो capital K S के लिए लिखा जाता है. And it is dependent on temperature. Hence it is at a particular temperature. तो कुछ नहीं बोला है मतलब what temperature do we assume? 25 degrees Celsius. Yeah. So in this chapter nothing is mentioned. We assume 25 degrees Celsius to be the temperature. तो सोल्युबिलिटी प्रोडक्ट आप जब कैलकुलेट करोगे
तो वही रूल से जो केसी के लिए यूज करते थे, बिकॉज दिस इज ऑल्सो एन इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट. So, solubility product will incorporate molar solubilities. When you use the formula, it will consist of molar solubilities. And solubility product has no fixed units. Why am I saying solubility product has no fixed units? If you go back to chemical equilibrium, there also I had said Kc has no fixed units. Kyun kaha tha aisa? So divide ho raha tha sab. Matlab kis pe depend kar raha tha wo units? Depend karega kitna product se kitna reactant. Matlab kis cheez pe depend kar raha hai reaction mein? So number of products. Coefficients. Coefficients of the products and coefficients of the reactants used to determine the units of Kc in chemical equilibrium. Similarly, for solubility product, there are no fixed units, and so the coefficients of the ions will determine the units of solubility product. तो हमें पता नहीं है ना कि कौन सा salt ले रहे हैं हम लोग, तो solubility product के units को fix कैसे करेंगे? Will depend on the salt. कौन सा salt कितने ions दे रहा है, मतलब coefficients क्या है, उसके ऊपर depend करेगा. Okay. So solubility product has no fixed units. अभी मैं आपको इसके लिए solubility product के बताऊंगा units. और AgCl के लिए बताऊं तो दोनों के यूनिट्स अलग आएंगे. क्यों अलग आएंगे? एक में यहाँ पे 1, यहाँ पे 2, so coefficients are 1 and 2 in this, and यहाँ पे coefficients are 1 and 1 respectively. तो coefficients अलग हो गए, मतलब solubility product के यूनिट्स भी चेंज हो जाएंगे. So fixed units नहीं रहा ना फिर. Just like Kc used to depend only on temperature, the value of solubility product also depends only on temperature. Jitne bhi capital K wali cheeze hain, they depend only on temperature. Kaun se wale? Chahe jitne bhi K ho, Kc, Kp, Ksp. That is solubility product. Ka, dissociation constant of acid. Kb, Kh, Kw. जितने भी K पढ़े हम लोगों ने, all this depend only on temperature. So even this case, that is Ksp, will depend only on temperature. So Ksp depends only on temperature. Temperature change करोगे तो Ksp will change. It does not depend on concentrations of ions involved. तो ऑड आयन इफेक्ट या कॉमन आयन इफेक्ट से Ksp के वैल्यू को कोई असर नहीं पड़ता है. Ksp डिपेंड्स ओनली ऑन टेम्परेचर.
अब चालू करते हैं न्यूमेरिकल्स. फर्स्ट न्यूमेरिकल कॉपी करो क्वेश्चन. Okay, now see. For a salt A2B3, the solubility is X moles per liter. Find its solubility product. तो पहले आप salt को ionize करोगे जैसे मैंने किया है. A2B3 का मतलब क्या होगा? Always remember, जो पहले लिखा है उसको cation मानना है और जो बाद में लिखा है उसको एनायन मानना है. सो ए इज द कैटायन, बी इज द एनायन. एंड इफ यू लुक एट द फॉर्मूला इट इज A2B3. इफ A2B3 इज द फॉर्मूला दैट मींस द कैटायन मस्ट बी A3 प्लस, द एनायन मस्ट बी B2 माइनस. तो भी इधर 3 आएगा इधर 2 आएगा और आपको मिलेगा A2B3. तो कैटायन और एनायन को पहले पहचानना पड़ेगा. तो जो पहले लिखा है वो कैटायन, जो बाद में लिखा है वो एनायन. ओके, अब रिएक्शन को बैलेंस करना पड़ेगा. So reaction is balanced. 2A3 plus plus 3B2 minus. Coefficients हो गए भी clear. Alright, अब क्या? अब देखो, this is how you express KSP, that is solubility product. Also you denote it by capital S. इस तरीके से लिखा जाता है, जैसे हम लोग KC लिखते थे वैसा ही है. Product के जो ions हैं, उनके concentrations यानी molar solubility, that is moles per liter. And each concentration has to be raised to the stoichiometric coefficient. तो हर चीज सॉलिड है जिसकी भी सॉल्युबिलिटी देख रहे हैं. वी आर नॉट डीलिंग विद गैसेस. गैसेस के लिए वी विल डील इन 12th स्टैंडर्ड. In this chapter, we are dealing only with solid salts and compounds which are sterically soluble in water. Only solids. So by default, याद रखो कि solubility product का जब question आएगा तो solid ही रहेगा.
अब देखो क्वेश्चन पढ़ते हैं, solubility is x moles per liter, मतलब क्या इसका, पानी इज द सॉल्वेंट, पानी में x moles per liter A2B3 की solubility है, अगर है, इसका मतलब ये है कि at equilibrium, मतलब सबसे ज्यादा soluble जब है, मतलब इससे ज्यादा और solubility नहीं हो सकती है उस temperature पे, मतलब solution क्या है, 9th standard में पढ़ते थे एक term, saturated solution. So we are talking about saturated solution at the moment. What is the meaning of saturated solution? Yes, tell me now. When no more solute can be added. When no more solute can be dissolved in a specific amount of solvent at a particular temperature. Correct? At a particular temperature, bolna bahut zaruri hai. सैचुरेटेड सॉल्यूशन में हम लोग सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट देखते हैं, तो जब भी सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट की बात की जा रही है, मतलब सॉल्यूशन इज सैचुरेटेड, बिकॉज़ आफ्टर दैट इफ यू ट्राई टू डिसॉल्व सम मोर अमाउंट ऑफ द सॉल्यूट, द एक्सेस अमाउंट विल रिमेन एज अ रेसिड्यू और अ डिपॉजिट एट द बॉटम ऑफ द बीकर. सो सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट को डिफाइन करते हैं सैचुरेटेड सॉल्यूशन के लिए, करेक्ट, द सॉल्युबिलिटी इज एक्स मोल्स पर लीटर. इसका मतलब क्या है, अभी इसका मतलब ये है कि 2x मोल्स पर लीटर ऑफ A3 प्लस कैन बी डिसॉल्व्ड एंड 3x मोल्स पर लीटर ऑफ B2 माइनस कैन बी डिसॉल्व्ड. इसका मतलब ये, क्या मतलब है कि द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ A3 प्लस रहेगा सैचुरेटेड सॉल्यूशन में वो 2x मोल्स पर लीटर रहेगा, और कॉन्सेंट्रेशन ऑफ B2 माइनस रहेगा 3x मोल्स पर लीटर, बिकॉज x इज द सॉल्युबिलिटी. तो हम लोग डाल देंगे वैल्यूज अभी, तो A3 प्लस में 2x एंड B2 माइनस में 3x, ईच रेज्ड टू द रेस्पेक्टिव स्टोइकोमेट्रिक कोएफिशिएंट. इसको आगे सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, ये आएगा, देयरफॉर द सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट इज इक्वल टू दिस. All right. Next question. अभी try करो ये वाला question. करो. Yes. Do this one.
एस व्हाट इज द आंसर Yeah, what is the answer? How will you start this? So, equation likhke x find karenge hum log. हाँ, okay. तो पहला क्या होगा? अब देखो एक यहाँ पे एक चीज बताई गई है. Assume M to be divalent. इसका मतलब क्या है? So, मतलब M 2 plus और X 2 minus है. Yes. Divalent मतलब M has to be 2 plus. अब the moment you know that M is plus 2, automatically X will be minus 2. तो ये हमारा आ जाएगा. M2 plus X2 minus. Let the solubility be S. So S to the power of 1 into S to the power of 1. S square हो जाएगा. तो S का value कितना आएगा? S आएगा. लेकिन ये जो आएगा ये moles per liter में आएगा. I've told you everything is in moles per liter when you are dealing with KSP. क्वेश्चन क्या बोलता है कैलकुलेटेड सॉल्युबिलिटी इन ग्राम्स पर लीटर मल्टीप्लाई कर देंगे इसको सेल मल्टीप्लाई मोल्स पर लीटर बाय मोलर मास टू गेट ग्राम्स पर लीटर मोलर मास क्वेश्चन में देके रखा है 100 ग्राम्स पर मोल ये कर देंगे तो ऐसे लिखेंगे therefore से डाइवेलेंट है तो m2 फॉर्म होगा ना तो m2 2 into m करेंगे ना शायद नहीं कोएफिशिएंट तो वन ही है ना हां चार्ज पे डिपेंड करता है ना चार्ज पे डिपेंड नहीं करता है Therefore, solubility of Mx is equal to So this is how I write the final answer. Try the next one. Okay. Try this one. अब इसका मतलब क्या है?
अभी इसके पहले जो किया था हम लोगों ने, यहाँ पे कुछ बोला है ऐसा कि MX कितना डिसोसिएटेड है? नहीं बोला है. मतलब क्या जूम कर रहे हैं हमेशा कि MX 100% डिसोसिएटेड हो. MX is 100% डिसोसिएटेड. ऐसा यहाँ पे भी कर सकते हैं. सेम थिंग, A2 B3 is 100% डिसोसिएटेड. बट अगर क्वेश्चन में बोल दिया जैसे यहाँ पे कि PbI2 is 80% dissociated, इसका मतलब क्या है? सर नॉर्मली जैसे हम डिसोसिएशन कांस्टेंट के साथ पढ़ते हैं वैसे. नहीं नहीं, यहाँ पे तो हम लोग पहले S लिखेंगे ना, तो let S be the solubility, that is okay. बट उसके बाद चेंज क्या करोगे यहाँ पे? सर x और 0.8x. हाँ, मतलब यहाँ पे भी जब तुम KSP केस में कॉन्सेंट्रेशन डालोगे तो S और 2S नहीं डाल सकते. नहीं तो क्या करोगे? अगर कुछ नहीं बुरा था तो इसको बोलते S और इसको 2S, ऐसे डालते कॉन्सेंट्रेशन Pb2 plus और I minus के. पर अभी ऐसा नहीं कर सकते. क्यों? क्वेश्चन में बोला है 80% dissociated. सभी क्या डालेंगे हम लोग? What should we put now? 0.8 or 0.8. 0.8S डालना है Pb2 plus के लिए. And what about I minus? 1.6. Yeah, so 2 into 0.8S. ऐसा डालेंगे. करो. Solve it and tell me the answer. Yes. Okay, done.
इसको आगे सॉल्व करोगे ऐसे तो ये कट जाएगा, okay, next question. अब देखो पानी के अंदर SRF2 भी है NaF भी है, तो क्या होगा? SRF2 भी है, NaF भी है। पहली बात, KSP जिसका दिया रहेगा, that is a sparingly soluble salt, जिसका KSP दिया रहेगा, that is a sparingly soluble salt, और जिसका KSP नहीं दिया रहेगा, that is a fully soluble salt. So NaF will be fully soluble, and this is how I can represent the equations. So NaF के लिए मैं single arrow डालूँगा, because ये fully soluble है. कैसे पता चला कि ये fully soluble है? क्योंकि इसका कोई KSP दिया गया नहीं है. Alright. तो अभी फ्लोराइड जो है F minus, that is coming from NaF also, and it is coming from SRF2 also. In the solution, that means I have fluoride ions due to the presence of SRF2 as well as NaF. तो जितने फ्लोराइड आयन से वो टोटल फ्लोराइड आयन से SRF2 और NaF के मिलाते, मतलब NaF का फ्लोराइड आयंस और SRF2 के फ्लोराइड आयंस दोनों का सम जो आएगा, दैट इज द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द फ्लोराइड आयंस इन सॉल्यूशन. हेंस यू टेल मी वन थिंग नाउ, हाउ मेनी मोल्स पर लीटर ऑफ फ्लोराइड आयंस विल कम फ्रॉम NaF? 0.1. एग्जैक्टली. तो अब क्या होगा सर? 0.1 प्लस एक्स ले लेंगे. एग्जैक्टली, मतलब टोटल फ्लोराइड आयंस जो आएंगे वो 0.1 सिर्फ NaF से आ रहे हैं, तो SRF2 से भी तो आएंगे ना. अगर मान लिया सोल्युबिलिटी SRF2 की सॉल्यूशन में S मोल्स पर लीटर है, तो S मोल्स पर लीटर आएंगे स्ट्रॉन्शियम आयंस के, और 2S मोल्स पर लीटर आएंगे फ्लोराइड आयंस के. S moles per liter will come from SRF2, that is of strontium ions, and 2S moles per liter of fluoride ions will come from SRF2. अगर solubility को S moles per liter माना है,
हमेशा मैंने बोला ना स्मॉल एस से डिनोट किया जाता है सोल्युबिलिटी को, तो ऐसा हो जाएगा. करेक्ट. So can I say now when I'm writing KSP, then I need to consider the total concentration of fluoride ions, which is this 2s plus 0.1. Yet 0.1 add cube here because NaF se bhi 0.1 molar aa raha hai fluoride ions. अब इसको आगे सॉल्व करेंगे. टेल मी हाउ विल आई सॉल्व दिस. अप्रोक्सीमेशन करना पड़ेगा. पहले ए प्लस बी होल स्क्वायर को तो खोलो, ऐसा आ जाएगा. तो पूरा सॉल्व करूंगा तो ये वाला एक्सप्रेशन मिलेगा. अब बताओ क्या करना चाहिए. एस क्यूब को नेगलेक्ट कर सकते हैं. हाँ, एस क्यूब को नेगलेक्ट कर सकते हैं, एस स्क्वायर को भी नेगलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि अगर कोई भी चीज छोटी है तो उसका स्क्वायर तो और भी छोटा बन जाता है और क्यूब और भी छोटा बन जाएगा. सो वी कैन स्ट्रेट अवे नेगलेक्ट एस स्क्वायर एंड एस क्यूब. Since the value of s is small, s square and s cube can be ignored. कैसे पता चला कि value of s is small? अब KSP का value देखो, 8 into 10 to the power of minus 10. तो definitely अगर solubility product 10 to minus 10 के range में है, then the solubility will also be somewhere close to 10 to the power of minus 4, 10 to the power of minus 5. ऊपर से यहाँ पे कॉमन एंड इफेक्ट हो रहा है. कॉमन एंड इफेक्ट की वजह से सोल्युबिलिटी विल डिक्रीज बिकॉज दिस रिएक्शन विल शिफ्ट बैकवर्ड. तो एस क्यूब और एस स्क्वायर को इग्नोर करो तो फिर ये हो जाएगा हमारा. ये आंसर आ जाएगा.
ओके नेक्स्ट क्वेश्चन. सॉल्व दिस. बताओ कैसे प्रोसीड करेंगे. चलो पहले. हाँ पहले क्या करेंगे. क्या दिया. पहले रिएक्शन लिख लिया. हाँ और फिर हमने केएसपी का एक्सप्रेशन लिख दिया. ओके हम लोग केएसपी निकाल सकते हैं. कैसे. फिर हमें सॉल्युबिलिटी दिया गया है ना. यस करेक्ट. एस इज गिवन टू यू. एस इज गिवन टू यू. सो व्हाट कैन यू डू. कैन फाइंड आउट द वैल्यू ऑफ केएसपी. उसके बाद क्या सर. और जो केएसपी वहां तक करो. पहले लेट्स डू टिल देयर एंड देन वी डिस्कस. वहां तक खत्म करो. Solubility is given. Don't get confused. This is solubility, not solubility product. Solubility is small s. Okay. Small s moles per liter. Yeh hota hai solubility. Wo dekhe rakha hai aapko. ऐसा हो जाएगा एक्सप्रेशन फॉर केस की. क्या है वो सॉल्युबिलिटी ऑफ दिस स्पीशीज इन वॉटर दैट इज स्मॉल एस. तो अगर स्मॉल एस सॉल्युबिलिटी देके रखा है तो हमें पता है कि पीबी टू प्लस का एस और ओ एच माइनस का टू एस. कॉन्सेंट्रेशन इन सैचुरेटेड सॉल्यूशन की बात अगर करें तो पीबी टू प्लस का कॉन्सेंट्रेशन इज एस इन सैचुरेटेड सॉल्यूशन and OH minus ka concentration is 2S in saturated solution. So, aisa jayega. So, this is S, this is 2S. Okay. सर जो केएसपी वो तो वो पीएच पे तो डिपेंड ही नहीं करता ना. नहीं नहीं करता. पे डिपेंड करता है सिर्फ टेम्परेचर पे डिपेंड करता है. सर तो फिर सॉल्युबिलिटी क्यों चेंज होगा. सॉल्युबिलिटी चेंज होगा बिकॉज़ ऑफ कॉमन एन इफेक्ट एंड ऑड एन इफेक्ट. जो भी है यहाँ पे कॉमन एन इफेक्ट हो जाएगा ना.
ओके यहाँ तक हो गया क्लियर सबका? नाउ व्हेन आई पुट दिस सब्सटेंस इन अ बफर, क्वेश्चन में बोला है देखो बफर है, कैलकुलेट इट्स सॉल्युबिलिटी इन अ बफर ऑफ पीएच इक्वल टू 8, मतलब क्या? शुरुआत में जब कुछ नहीं था, सिर्फ पानी और पीपीओएच वाइज थे, तब सॉल्युबिलिटी ये थी, लेकिन अभी बफर एक है और बफर के अंदर अगर मैं डालूं तो बफर का जो पीएच है वो 8 है, पीएच इक्वल टू 8 मतलब कैन आई से इट इज बेसिक, 7 से ज्यादा है ना। अब बेसिक का मतलब क्या है? OH माइनस का कॉन्सेंट्रेशन है काफी सारा, अब PbOH ट्वाइस से भी तो OH माइनस आ रहा है, मतलब अभी जो OH माइनस का कॉन्सेंट्रेशन सोल्यूशन में है वो बफर और PbOH ट्वाइस की वजह से है टोटल, करेक्ट? तो अगर बफर है तो बफर के अंदर PbOH ट्वाइस है, टोटल कॉन्सेंट्रेशन ऑफ OH माइनस कैन बी फाउंड आउट एज 10 to the power of minus 14 upon H plus, किसी भी solution का ये तो applicable है, H plus is nothing but 10 to the power of minus 8 because pH is equal to 8, so this is going to be the concentration of OH minus in the solution. ये बस buffer में ना बिना square किए, हाँ, but then अगर मैं बफर में कुछ ऐड करूं या कुछ हटाऊं तो बफर का पीएच सिग्निफिकेंटली चेंज नहीं होता है, दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड अ बफर। तो अगर मैं पीबीओएच ट्वाइस को डाल दूं तो भी इतना कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है ना, बिकॉज पीबीओएच ट्वाइस से जो ओएच माइनस आएगा वो इतना ज्यादा तो नहीं है ना, बिकॉज सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट इज 10 टू द पावर ऑफ माइनस 15, माइनस 15 बहुत छोटा है सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट, सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट छोटा है तो सॉल्युबिलिटी भी कम ही होगा, तो यू कैन इग्नोर दैट पार्ट फ्रॉम पीबीओएच ट्वाइस। तो टोटल ओएच माइनस सॉल्यूशन में ऐसा मान लो 10 टू द पावर ऑफ माइनस 6, वैसे भी बफर है ना तो बफर में थोड़ा ऐड करोगे तो क्या होने वाला है, कुछ भी नहीं होने वाला है, दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड अ बफर। तो ओएच माइनस की कॉन्सेंट्रेशन अभी सॉल्यूशन में कितना है, 10 टू द पावर ऑफ माइनस 6, so I can get the value of this now. अब वापस KSP ऐसे करके निकाल सकते हैं, so OH minus के concentration अभी जो मिला I can put that, कुछ है ही नहीं, वैसे डालोगे तो होगा एस एंड टू एस के फॉर्म में, you don't have s, you're not using s now, no? I told you, no? Solubility product can be written in two ways. Ya to aise likho, aise likh sakte hain, which is the fundamental way, or you write in terms of small s. To isme maine is tarike se likh diya hai, एस कुछ माना नहीं है मैंने, बाद में देखेंगे इसका, अभी मैंने इस तरीके से लिखा है। नाउ व्हेन आई सॉल्व दिस आई विल गेट द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ Pb2 प्लस। नाउ सी, अब हम लोग बोलेंगे कि सॉल्युबिलिटी क्या है, नाउ चेक द डिसोसिएशन ऑफ PbOH ट्वाइस अगेन।
तो जो इसका कॉन्सेंट्रेशन है सैचुरेटेड सॉल्यूशन में, दैट इज ओनली द सॉल्युबिलिटी. ऑलवेज रिमेंबर वन सिंपल ट्रिक विच यू विल बी डूइंग इन द नेक्स्ट लेक्चर, कि अगर कोई स्पीशीज का डिसोसिएशन हो रहा है एंड एक आयन उनमें से वापस कुछ यूज हो रहा है, ऐसा कुछ हो रहा है, तो सॉल्युबिलिटी आप जब डिफाइन करोगे, तब आप सॉल्युबिलिटी को डिफाइन करोगे विथ रेस्पेक्ट टू दैट आयन व्हिच इज नॉट गेटिंग अफेक्टेड. मतलब क्या, इस केस में ए प्लस के हिसाब से आप सॉल्युबिलिटी को डिफाइन करोगे, नॉट विथ रेस्पेक्ट टू बी माइनस. सेम थिंग हैपेंस हियर आल्सो. यहां पे Pb2+ पे कोई इफेक्ट नहीं है, वो OH- का इसलिए हो रहा है बिकॉज बफर में भी OH- है और PbOH+ का भी OH- है, तो OH- के हिसाब से आप सॉल्युबिलिटी को डिफाइन नहीं करोगे, आप डिफाइन करोगे सॉल्युबिलिटी को इन टर्म्स ऑफ Pb. तो Pb2+ का जो कॉन्सेंट्रेशन है, दैट इटसेल्फ विल बिकम द सॉल्युबिलिटी. अच्छा अभी बताओ, अगर ऐसा होता है इसमें Pb2+ का जो कोएफिशिएंट है अगर वो 2 होता तो सॉल्युबिलिटी क्या आंसर करते? अगर मानो ऐसा होता कुछ, हाइपोथेटिकल सिनेरियो ले लो एक, जहां पे कोएफिशिएंट ऑफ Pb2+ इज 2, फॉर्मूला तो ये रहता केस पी का, इसमें तो कोई चेंज नहीं आता. हाँ स्क्वायर आ जाता ना. एग्जैक्टली, यहाँ पे स्क्वायर आ जाता. वेरी गुड. ओके, अब मानो ये सब सॉल्व करने के बाद Pb2+ का वैल्यू ऐसा ही आता, जस्ट मान लो कि ऐसा वैल्यू आता, तो क्या करते थे? रूट कर देते उसका. वाय? ये जो आया है ये क्या आया है? Pb2+ Pb2+ से कॉन्सेंट्रेशन आया है. अब गो बैक टू द इक्वेशन, सॉल्युबिलिटी क्या होगी? S मान लेंगे अगर, तो अगर S मान लिया सॉल्युबिलिटी, तो Pb2+ का कॉन्सेंट्रेशन is 2S. मतलब Pb2+ का कॉन्सेंट्रेशन है, that is nothing but equal to 2S. तो S निकाल लेते ना फिर, तो S क्या हो जाता? 0.6 into 10 to the power of minus 3. That would have been the solubility. समझे? मतलब यहाँ पे when you are using these expressions, kindly do not multiply by coefficients. Kindly do not multiply by coefficients when you are expressing like this. Remember this. But if you are adding in terms of S, then you will have to multiply by the coefficients. तो ये बेसिक था आज का पार्ट. आगे का पार्ट सॉल्युबिलिटी में नेक्स्ट लेक्चर में होगा.